क्या मालिक ने सही किया दोस्तों? यह आदमी जिस दुकान में काम करता है उसे दुकान के मालिक ने इसको बोला कि आज तुम लकड़ी की मदद से एक सुंदर सा हिरण बना दो। अगर तुम यह नहीं कर पाते हो तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूंगा। यह बात सुनकर आदमी थोड़ा घबरा जाता है और फिर काम शुरू कर देता है। अब देखना यह है कि आदमी लकड़ी की मदद से सुंदर सा हिरण बनाकर अपना नौकरी बचा पाएगा या नहीं। लेकिन उसे देखने से पहले 13 और 13 कितना होता है कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों लास्ट में यह आदमी इतना सुंदर हिरण बना देता है जिसे देखकर उसका मालिक खुश होकर उसकी तनख्वाह बढ़ा देता है। मतलब गजब यार।